दोस्तों, रेगिस्तान में बसा हुआ दुनिया का सबसे अमीर शहर दुबई अब पूरी तरह पानी में डूब गया है। इस शहर में ऐसी बाढ़ आई है कि यहाँ की चमचमाती हुई सड़कें नदियों की तरह बह रही है। और तो और यहाँ के एयरपोर्ट पर पानी भरने से दुबई आने वाली सारी फ्लाइट कैंसिल कर दी है। तो आखिर रेगिस्तान में बसे इस शहर में जहाँ कभी बारिश नहीं होती, वहाँ अचानक बाढ़ कैसे आई, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जहाँ भारत के शहरों को महीनों तक भारी बारिश का सामना करना पड़ता है, वहीं दुबई में हुई एक बार की भारी बारिश से इस शहर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक पानी में डूब गए हैं। वैसे तो दुबई में बारिश ना के बराबर होती है, लेकिन फिर भी यहाँ बादलों पर ड्राई आइस और केमिकल डालकर जबरदस्ती बारिश करवाई जाती है। ऐसे में वैज्ञानिकों ने पहले चेतावनी दी थी कि प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करना ठीक नहीं है। इससे कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ सकती है और ओजोन स्तर में भी कमी आ सकती है। वीडियो पसंद आई, सब्सक्राइब करें।